ब्रोंकाइटिस या खांसी में कौन कौन सी होम्योपैथी की मेडिसिन कब इस्तेमाल की जा सकती हैं? कुछ सिम्टम्स का डिस्क्रिप्शन। जी हाँ, जब खांसी ड्राई हो, सूखी खांसी आ रही हो, ब्रायोनिया एल्बा, सीने पर बलगम की आवाज़ सुनाई दे यानी खड़खड़ाहट के साथ खांसी हो, तो ऐसे में मेडिसिन एंटिम टार्ट। जब बहुत ज़्यादा खांसी उठ रही हो, बार बार रिपीट कर रही हो और आवाज़ में भारीपन भी हो, तो मेडिसिन ड्रोसेरा ले सकते हैं। और इसी तरह जब खांसते हुए बहुत ज़्यादा सांस फूल रही हो, मेडिसिन आर्सेनिक एल्बम ली जा सकती है। और खांसने में जब सूखापन हो और उसके साथ एक ख़ास आवाज़ खों-खों जैसी सुनाई दे, मेडिसिन स्पॉन्जिया टोस्टा का इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब